चिंग्स सॉसेस वगैरह तो अच्छी होती नहीं है, पर चाइनीज भेल बनाने के लिए चिंग्स की हक्का नूडल्स बढ़िया काम आती हैं। तो उबलते पानी में नमक डाल के नूडल्स 75% सॉफ्ट बॉईल होने तक बॉईल करके छान लो। फिर ठंडा पानी डालो, फिर पानी से निकाल के तेल में अच्छे से कोट करके प्लेट में फैला के ठंडी होने छोड़ दो। फिर तेल तेज गरम करके नूडल्स डालना शुरू करो। पहले एक साइड अच्छे से गोल्डन फ्राई हो जाए, फिर दूसरी साइड गोल्डन फ्राई करके निकाल लो। अब बनाते हैं चटपटी मजेदार भेल। करना क्या है, सारी नूडल्स तोड़ के डेल मोंटे शेजवान सॉस 2 चम्मच डालो, केया की रेड चिली सॉस 1 चम्मच, किसान टोमेटो केचप 1 चम्मच डालो, प्याज, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, स्प्रिंग ऑनियन,